with us. Oh, Okay. so let's make गाजर एंड आंवला जूस with with us. So उसके लिए हमें पहले चाहिए गाजर और एक ये इंसान और एक एक उस हेल्पर एंड दिस टू. तो पहले अब हम इसको वॉश करेंगे. के बाद से हम गाजर को छीलेंगे. लपनी इसको चलना है. हाँ इलायची और आंवला को चाहिए काटेंगे. इसके बाद हम इसको यहाँ डालेंगे. हमारा इतना जूस निकल गया. तो एंड में हम ये ब्लैक सॉल्ट ऐड करेंगे. अपने टेस्ट के हिसाब से करिएगा कृपया. तो आप कितना भी ऐड कर सकते हैं. और ऊपर चाहिए हम यो Masih dikit sama tuh. पुदीना गाइस. लेट टेस्ट.